जय राम जी की बाबू जी। जय राम जी। कई नाम है आपको? सज्जन सिंह। सज्जन सिंह जी दरबार। हाँ, और कौन सा गांव से हो? निपला डाली से। अच्छा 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 बाबू जी। कई समस्या हो गई थी आप पे पहला। पहला खांसी दर्द चल रही थी खूब। हाँ हाँ। और तुमने जो दवा बताई थी वो काढ़ा बताया तो काढ़ा से हमारी खांसी सफा बंद। उसकी 5-6 हज़ार रुपये लगे चुके थे पहला। अच्छा ठीक नहीं हो रहे थे हाँ, आप ठीक पहले? नहीं हुई। तुमने दवा बताई उसे वही आराम बंद। आराम हो गया आपको? हाँ मालिक की दया से ठीक हो गया। आपने तो काफी डॉक्टरों को भी दिखा लिया था हाँ, आपने? 6 हज़ार रुपये ले चुके थे डॉक्टर के। अच्छा अच्छा। कितने समय परेशान रहे? कम 2 महीना लग गई। अच्छा, लेकिन फिर मालिक ने दया हाँ, करे तो 3-4 आप दिन में आराम हो गया। 4 दिन में ठीक हो गए? हाँ। चलो चलो।